પાણી ભરાયા છે તો બીજી બાજુ રોડ રસ્તાઓ બિસ્માર હાલતમાં જોવા મળી રહ્યા છે શહેરના પોષ વિસ્તારમાં છેલ્લા ચોવીસ કલાકમાં જંગીરપુરા પાલ ઉધના અને ઉમરા વિસ્તારમાં રોડ બેસી જવાની ઘટના સામે આવી હતી દક્ષિણ ગુજરાતમાં મેઘરાજાની મહેર જોવા મળી રહી છે સુરત શહેરમાં છેલ્લા બે દિવસથી વરસાદી માહોલ છે ગતરોજ શહેરમાં વરસાદને લઈ કેટલાયક વિસ્તારોમાં પાણી ભરાઈ જવાના દ્રશ્યો સામે આવ્યા હતા સુરત નવી સિવિલ હોસ્પિટલ પાસે આવેલ રોડ પર પણ પાણી ભરાઈ જતાં લોકોને હાલાકી ભોગવવી પડી હતી

તો બીજી તરફ બનાવની જાણ થતા તંત્રની ટીમ ઘટનાસ્થળે પહોંચી હતી અને યુદ્ધના ધોરણે રિપેરિંગની કામગીરી હાથ ધરી હતી આ ઉપરાંત પાલ ગેલેક્સી સર્કલથી પ્રથમ સર્કલ સુધીનો જે રસ્તો છે ત્યાં પણ રસ્તો બેસી જવાની ઘટના સામે આવી હતી અહીં પણ રસ્તામાં મસ મોટા ખાડાઓ પડેલા જોવા મળ્યા હતા અને તંત્રને જાણ કરવામાં આવતા તંત્રની ટીમ દોડતી થઈ ગઈ હતી આ ઉપરાંત સુરતના ઉધના વિસ્તારમાં પણ રસ્તો બેસી જવાની ઘટના સામે આવી હતી ઉધના વિસ્તારમાં રોડની વચ્ચે મોસ મોટા ખાડાઓ પડી ગયા હતા અને મોટી તિરાડ જોવા મળી હતી રોડની આ પરિસ્થિતિ થતા ત્યાંથી પસાર થતા વાહન ચાલકોને પણ હાલાકી ભોગવવી પડી હતી જો કે અહીં સદનસીબે કોઈ જાનહાનિ થવા પામી ના હતી કે ભઈ આસે અપને પાસે ઇધર જાવ ના આગે તો બરસાત કા ચાલુ હે ઉસકે અંદર અભી બરસાત ચાલુ હઈ बाकी बहुत तकलीफ उ रही आने जाने में पानी भरा हुआ सब है सब जगह टायर डूब जाते हैं गाड़ी के और कुछ मेरा नाम अयूब शेख अभी काफ़ी समय से तो पानी नहीं आया बरसात का मौसम है नो डाउट अच्छी बात है कुदरत की बात है पानी आने भी चाहिए बाकी तंत्र में ऐसा थोड़ा जवाबदारी होनी चाहिए कि पानी बाईपास निकल जाने चाहिए जा, जा पानी रोकान होने से समस्या आठवा स्तर में दवा खाने जा रहे है तो गाड़ी का प्रॉब्लम आ रहा है रिक्शाओं को जगह नहीं मिल रही इसलिए थोड़ा पानी बढ़ रहा है और पानी भरा जा रहा है इसलिए थोड़ा ध्यान दे के थोड़ा करने चाहिए मेरा कहने जाने विनंती है कि भाई ये थोड़ा ध्यान देवे और पानी जल्दी से जल्दी निकले और पानी आते रहेगा इसको आपको काटना ही पड़ेगा मेरा नाम नूरू चाइनीस आज हमारे पूरे सूरत विस्तार के अंदर पानी की बहुत ज़्यादा समस्या चल रही है क्योंकि आज महानगर पालिका ने जो रेओर रोडों का रेओ डेवलपमेंट किया है तो वो क्या हिसाब से किया हुआ है कोई मैनेजमेंट नहीं है क्योंकि आज पानी ठहर ठैर जा रहा है कई जगह पर आठवा विस्तार के अंदर से भी मैं आ रहा हूँ मजूरा गेट के पास से मैंने देखा सिविल चार रस्ते के पास से मैंने देखा आज सूरत के अंदर सब जगहों पर पानी एक ठहरा हुआ है क्यों ठहरा है ये तंत्र की सबसे बड़ी भूल है और इनकी ये एकदम गलती है क्योंकि इन्होंने आज उनको पता है कि हर साल बारिश होती है तो एक पानी का एक ठहराव करना चाहिए पास होने के लिए कि इसका व्यवस्थित तरह से पानी पास होना चाहिए अभी अभी तो बहुत ज़्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि रोड के ऊपर आदमी को घर जाने के अंदर कितनी दिक्कत हो रही है और गाड़ी ख़राब हो रही है और वो पानी के ठहराव के कारण कई लोग बीमार भी हो सकते हैं आने वाले काल के अंदर और बहुत सी जगहों के अंदर मैंने देखा है आज रघुकुल मार्केट के पास से अगर जाना हो क्योंकि मार्केट का एरिया घी एरिया है हजारों लोग की तादाद से लोग गाड़ी लेके वहाँ से निकलते हैं अवर जवर है तो पानी का साम पानी का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ से पानी पास नहीं हो रहा है तो ये महानगर पालिका जो एस एम सी है और मुगलिसरा में कई लोग बैठे हैं अधिकारी और कई पद अधिकारी भी बैठे हुए हैं तो वो क्या कर रहे हैं खाली कुर्सी पे बैठ के आराम फरमा रहे हैं तो मेरी यही कहना है कि अभी स्टार्ट हुआ है हल में तो आगे तीन महीने और लेना है तो आगे का हाल क्या होने वाला है जय हिंद जय भारत मुन्ना मलबारी एच ट्वेंटी फोर न्यूज़ सूरत